पब्लिक देखो मार देंगे इसको, हम पहले बता रहे हैं। তোমাকেও তো মারবে, সবাই পাবলিক মারবে, ও তুমিও কাকে মারবে? ওকে তোমাকে সবাই মারবে। ऐसे काहे मारेगा कोई? जा ना दे, नहीं जाएगा, जाएगा कि नहीं जाएंगे हम, बात करो। ठीक है तब बुलाओ किसी को, किसी का पापा का इलाका में बैठेगा। गाजा पिया हुआ है। গায়ে হাত দিচ্ছ কেন দাদা? ভালো মুখে কথা বলছে, ভালো মুখে কথা বলছে। बोल रहे हैं ना, कोई तो भाई। তা তুই চলে যাও না। अरे तुम चलना, निकलना है, तू जाएगा। जय हिंद दोस्तों, वेलकम टू आवर चैनल NSDS प्रैंक। वी आर बैकिंग विद आवर न्यू वाला वीडियो। तो आज का वीडियो क्या है, तो चलिए पूछते हैं हमारे भाई रोशन से। आज का जो वीडियो है उसका नाम है फेक डेटिंग प्रैंक। गाइस, इस बार का जो वीडियो हमने बहुत ही अलग सोचा है। इस बार जो वीडियो है इसमें बहुत मस्त, मतलब अलग लेवल का हमें रिएक्शन मिला है। गाइस, अब हम लोग हर वीडियो दे रहे हैं, बस एक चीज़ की कमी है, तो आप लोग की सपोर्ट की। प्लीज़ गाइस सपोर्ट कीजिए और देखिए हम लोग की वीडियो। और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। डीजे का आवाज करছে। राजी भी जिसने क्यों क्या हुआ भाई? उठ ना उठ। लैटरिन लगा हमको। ठीक है, जा लैटरिन करके जा। अरे जा जा, उठ उठ उठ। ঠিকই বলা, যাও লাঠি মারছে, যাও, যাও। বসে কিছু একটা বাজার अरे लैटरिन लग रहा है हमको तो। हाँ तो जाओ, हो गो कहाँ जाए? जाओ। ऐसे ऐसे थोड़ी, ये पापा का इलाका थोड़ी है। यहाँ जाओ, किसका पापा का है? जाओ ना, है यहाँ पे। पैसा नहीं है, जाओ, हम फ्री में कर देंगे। जाओ पैसा नहीं है मेरे पास, हम नहीं जाएंगे, हम नहीं जाएंगे अभी। जाओ, अपना घर जाओ, तुम जाओ। কি আর কি করছে? তুমি এখানে আর কি করতে বসেছো কেন? তুমি তো এখানে আর কি করছো? তো তোমার একে একে এটা একে আছে। ও হচ্ছে তোমার মতো একটা পাবলিক, বুঝতে পারছো? তো এমনি কেন বললি আমাকে? তুমি কেন বলছো? তুমি কেন এমনি করছো? जा जा जा। খেলি তো, কিন্তু এমনি কেন বললি আমাকে ও? না, তুমি কেন এমনি করছো তাহলে পাবলিকের মাঝখানে এসে? এটা তোমার মাথায় লাগছে না যে তুমি একটা কিছুতে নিয়ে আওয়াজ করছো? हम कहाँ किसी को कुछ बोला? हम किसी को बोला है कुछ? जा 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 जा, देखो लगा ना, जाओ। तो फाजलामी करছো। कैसे हम कहाँ जाएंगे? किसी का बोलने पे, किसी का बोलने पे कहाँ जाएंगे? जाना पड़ेगा, जाओ। पब्लिक देखो मार देंगे इसको, हम पहले बता रहे हैं। তোমাকেও তো মারবে, সবাই পাবলিক মারবে, ও তুমিও কাকে মারবে? ওকে তোমাকে সবাই মারবে। ऐसे काहे मारेगा कोई? जा ना दे, नहीं जाएगा, जाएगा कि नहीं जाएंगे हम, बात करते हैं। ठीक है तब बुलाओ किसी को, किसी का पापा का इलाका में बैठेगा। हाँ, जाएगा कि नहीं? नहीं जाएंगे बोले, सुनाई नहीं दे रहा है। मार देंगे इसको हम। কি আছে না? ताकसीदार हो। আরে তোমাকে কি করছে? हम किसी को कुछ बोला है सर? तू काहे बोलेगा हमको कुछ? তোমাকে তো সবাই বলবে। জায়গা তুমি কিনে এখানে যাচ্ছে। অসভ্যতামি বসে বসে করছো। हम ही जाएगा ले, फालतू में बोल रहे हैं हमको। हम कुछ बोला है इसको? मार देगा, घुसी मर जाएगा ये। It was at this moment he knew he fucked up. হ্যাঁ, আর লোক তো পয়সা हुआ नहीं थे। সবাই মারবে, তুমি যখন ওকে একটা ঘুষি মারবে তোমাকে তো ধাক্কা কেন দিচ্ছে আমাকে? না, না, এখানে এসে অসভ্যতামি করছে তাহলে ওকে ও বলবে না? हम तो यहीं पे रहता, हमको काहे बोलेगा ये? तू यहीं पे रहता? हाँ, कहाँ रहता है इधर? हम यहीं पे रहता है, मैं स्टेशन नहीं खा रहा। অসভ্যের মতো করছে এখানে দাঁড়িয়ে বলছে আবার বলছে बोले तो नहीं जाएगा, हाथ लाने बोले इसको। ঠিকই তো করেছে। হাত লাগানো বলেই রাখো তোমাকে उसको। গায়ে হাত দিয়েছে, এখানে তোমার भाई मार देगा इसको हम। ও অসভ্যের মতো এখানে কিসের একটা বিচ্ছিরি আওয়াজ করছে। এখানে আমরা সবাই বসে আছি। और हाथ लगाने बोले, मार देगा इसको, बहुत गुस्सा आ रहा है। हमें धक्का दीजिए, हमको धक्का दीजिए तू। তোমাকে তো মারছে না, তোমাকে তো क्या करता है? क्या करता है? पढ़ाई करता है। पढ़ाई करता है। তোকে তো অনেকবার বুঝিয়ে বলছি। पढ़ाई करता है। তোমাকে ও উঠে গেল। हमको अच्छा नहीं लग रहा है, हमको गुस्सा आ रहा है अभी। जा जा जा। हमको गुस्सा आ रहा है, गुस्सा आ रहा है, हमको पहले बता रहे हैं। अच्छा से बोल रहा है। यहीं में रहता है ना, जाओ। फालतू में हम आदमी को बुला के मार के खिलाएगा इसको। अच्छा किसको बुलाया? आदमी के डाको, तुम्हें तो सब आदमीरा मिले पेटानो। सबको ही मार खाएगा यहाँ पे। सब लोग मार खाएगा। स्टेशन में किसी को भी बुलाएगा ना, स्टेशन पे, सारा स्टेशन पे अभी हम देखो, अभी कोई अभी तू लोग अभी तो गायब हो जाएगा, अभी तो नहीं गायब हो जाएगा, बुलाना अभी तू लोग गायब हो जाएगा। बोले ना कि सवाई क्या मार गया हमारे
सवाई को मार खिलाएगा, अभी गायब हो जाएगा। हम बोला सब कोई गायब हो जाएगा। আরে অশোক ভাই মনে করছে কখন থেকে দাঁড়িয়ে গেছে। আরে বলে নাকি সব ভাই আমাদের এখানে যতজন আছে সবাইকে মারবে। কিধর रहता है? हम किधर भी रहते हैं मतलब हम इधर रहते हैं। আমাকে বলছে ওরা ডাকলে কারে ডাকি तो हमको बोलेगा, हम किसी को बोला है कुछ, हमको काय बोलेगा? तुम जा ना, तेरे को अच्छा से बोल रहा है तो काय कर रहा है सब? तो तो भालो भी ठीक है जा, हो गया बात खत्म हो गया। अब जाके बोलो। तुम क्या करे? वो क्यों जाए? देखो मेरा फोन भी आ गया। মানে ও কিছুতে করছে এটা মনে রাখছে, বলে ও উঠে গেল। तू ये घेरने का लगे, हो गया तो जा अच्छा से बोल रहा है, जा ना সবাই মিলে অশোক जा ना, अच्छा से बोल रहा है आ जाएगा तो क्या कर रहा है? तुमको झूठ कर रहा है। जा बात मार लेगा, जा तुमको अभी हम मारने लगेगा दोनों जन मिलकर। जा हाथ लगा कोई, हाथ लगा अच्छा से बोल रहा है। जाती तो है ना। भाई गुस्सा दिला रहा, हाथ लगा कर दिखाएगा तुमको, तुम लड़की हो तो हाथ लगा के दिखाएगा। हम ही रहेगा, मेरा इलाका में रहेगा। इलाका तो कुछ का होता तेरा तो थोड़ी ना है। हमें किसी को कोई तो मतलब क्या हो? किसी को कोई मतलब है? हिंदी में बात करेगा, बांग्ला में बात नहीं करेगा। कहाँ हुआ किधर रहता है? हम नहीं रहते। इधर रहता है, इधर किधर रहता है? इधर हम भी तो यार हम इधर रहता है, तुम किधर रहता है ये बताओ। किधर रहता है इधर? कौन है भाई, इसको समझा। अरे तू कौन है? अरे भाई हम लोग इधर रहते हैं। रहते हैं। हम इधर रहता है, मेरा घर इधर है, तुम किधर रहता है? छोटो मोटो যারা আছে এরা এই যে সামনে থেকে সবার এই চলে না গান টেকিং कर रहा है। चल Another one. क्या कर रहा है भाई मेरा? क्या कर रहा है? इम्यूनिटी नाम का वो चीज होता है, तो ऐसे आराम से बैठ जा। अभी लोग बैठा हुआ आराम से बैठ जा। गाजा पिया हुआ है। গায়ে দিচ্ছ কেন দাদা? ভালো মুখে কথা বলছো, ভালো মুখে কথা বলছো। बोल रहे हैं ना कोई तो भाई। তো তুই চলে যাও না। अरे तुम चल ना, निकल ना, तू जाएगा। हम क्यों जाए? ये तो हमारा डेली का काम। तो मेरा डेली का पढ़ने का काम है तुम्हारा। हाँ तुम्हारा नहीं है, तुम नहीं देते ट्रेन में जाकर फुसकी वो नहीं देते। उसकी वो मत। हम थोड़ा सा बढ़ा दे रहे, हम एटम बम दे रहे। अगर आपको प्रॉब्लम हो रहा है तो चले जाओ। सुट्टी मार खावी लागते। তো মারো না। কোথায় থাকো তুমি? তুই কোথায় থাকিস? আমি সোদপুরেই থাকি। তুমি কোথায় থাকো? আমি সোদপুরে থাকি। সোদপুরে কোথায় থাকো তুমি? ভাই এটা ভদ্রতা। এটা ভদ্রতা। যদি হ্যাঁ ইচ্ছা যাই হোক ওরা আমাকে কি ওরাকে মারবে বলছে? সালা মেরে তো সালা শরীরে কি আছে? কি আছে মারো? লোকাল জায়গার মধ্যে সালা ফেলে তো বেগুনি। তোরই তো বদনাম হচ্ছে, তুই যদি সোদপুরেই থাকিস, সোদপুরেই যদি তুই থাকিস, তোর তো সোদপুরের লোক পরিচিত আছে, তারাও তো শুনে তো তোকেই খারাপ বলবে। पढ़ाई क्या करता है? पढ़ाई क्या करता है? पढ़ाई करता है? पढ़ाई क्या करता है? ওরি कितना पढ़ते हो? ওরি আমি বলি তোমার প্রবলেম কোথায়? তোমার প্রবলেম একটা পাবলিক প্লেসে हाथ पकड़ा तू तेरी भाई को पकड़ के ना बल पेल देंगे तुमको, बोल दे रहे संतोष सुनाई नहीं तेरे को, तब से इसको बोल रहा গায়ে है দিচ্ছ কেন? গায়ে দিচ্ছ কেন? কেন তুই সবার সামনে পাপ দিতে পারি, আমরা গা হাত দিতে পারি না তো? পারবে না। এরকম কোনো নিয়ম আছে নাকি পাক দিলে গায়ে হাত দিতে হবে? তুই গিয়ে সামনে ওইদিকে পাবলিক প্লেসে সেটা আমার ব্যাপার।
তুই পাবলিকের মধ্যে শালা মেরে তো কানে দিয়ে मारो ফোন থেকে করছো ফোন থেকে কোন দিকে আওয়াজ করছো अरे तो काम का बात नहीं है तर्क भी कर रहा है এবার তুই একবার ছেড়ে দে কেন যাও আমি এখানে বসেছি আমি এখানেই বসে ওরাই তো আমার গায়ে হাত দিচ্ছে দেখলে না তুই শালা অস্ত্রোপচার করবি তো ছাড়বে না আগে তোরা ওকে হাত দিছিস কেন ওর গায়ে হাত দিছিস কেন अरे পেট খাচ্ছি এখানে দাঁড়িয়ে পেট খাচ্ছিলাম দাঁড়িয়ে দিতে পারে আমি খাচ্ছি ওখানে আমি না ওরা হ্যাঁ তো কি করেছিস তুই পাত দিচ্ছে বসে ও পাত দিলেও নাকি ওদের প্রবলেম হচ্ছে বলো কাকা এই টপিকটা বন্ধ কর চার ওর মতন তোমরা তোমাদের মতন থাকো আমরা তো বলছি না লজ্জা হ্যাঁ প্রতি স্পিকার হ্যাঁ দেখবে